Good morning, students. Today we'll be learning from the Department of Hotel Engineering water distribution systems, that how the water is distributed in the whole hotel in different channels. Okay, we'll be learning about the cold water distribution system, that is the component. Normal pani jo humare hotel mein distribute hota, the first is rising main, storage tank, discharge piping network, and last is through valves. Here's a diagram for taking an idea about raising mains, the cold water flow. On the top left side on the rooftop, छत पे एक स्टोरेज टैंक है, ग्राउंड फ्लोर पे भी एक स्टोरेज टैंक है राइट हैंड साइड पे, वी कैन यूज दैट वाटर फॉर सिंक और WC. द एरियाज विच आर पाइप, जो लाइन्स हैं, दीज आर नॉट लाइन, दीज आर पाइप्स, और बीच में जो आपको बॉक्स शेप दिख रहा है दैट इज अ वॉल्व. Okay, we'll be learning about different factors first. Raising main, it is a main supply pipeline that rises from the ground to the storage tank on the rooftop. Since the supply pressure is not enough, there are intermediate booster pumps to enable water to reach to the storage tanks. It is somewhat similar to jaise aap ghar mein karte hain, ghar pe water tank terrace pe hai, chhat pe hai, और उसको वहाँ तक मेन सप्लाई जो गवर्नमेंट से आपको कॉरपोरेशन या कमेटी से आपको जो पानी आता है उसको अप तक पूरे ऊपर तक पहुँचाने के लिए टैंक तक यू यूज़ बूस्टर पंप्स या मोटर्स जिसको आप बोलते हैं. सो द वाटर इज स्टोर्ड इन द स्टोरेज टैंक थ्रू द रेजिंग मेन एंड द स्टोरेज टैंक इज लोकेटेड इन द हाइएस्ट पॉइंट इन द बिल्डिंग टू इंश्योर रीजनेबल प्रेशर इन द डिस्ट्रीब्यूशन पाइप्स. हमेशा वाटर टैंक हमेशा ही रेजन मेन्स हमेशा हाईएस्ट पॉइंट पे होगा बिल्डिंग के. देन इज अबाउट डिस्चार्ज और सर्विसिंग पाइप. वाटर फॉर ड्रिंकिंग, किचन एंड वॉश बेसिन इज डायरेक्टली टेकन फ्रॉम द राइजिंग मेन. स्टोरेज टैंक से, डायरेक्ट टैंक से आपको किचन में पानी पीने के लिए, वॉश बेसिन में, सिंक्स में, सबको आपको वहीं पे मिलेगा. ओके, एंड टू इंश्योर फॉर ड्यूरिंग मेंटेनेंस और इन टर्म्स ऑफ लीकेज, we use valves to completely open or to completely close the water lines. This can be example for a storage tank. आपके घर में जो water tank है वो भी कुछ ऐसा सा ही दिखता है. On the left hand side is a overflow pipe. जब वो आप बोलते हैं water tank is full, पानी टंकी भर गई है, so we use this overflow, पानी यहाँ से आ जाता है. On the right hand side is the outlet, जहाँ से सारी घर को, सारे building को पानी supply होता है. On extreme left, it's mains water supply, यहाँ से inlet है basically, ये valve है और float है. Float है, ये ball है that जब वो ऊपर आ जाता है तो पानी बाहर या motor बंद हो जाता है. Then we'll be learning about hot water generation and distribution system. We need to understand about the hot water generation. आपको गर्म पानी जो है वो गर्म करना भी है और उसको distribute भी करना है. Okay, cold water जो होता है that is usually हम उसको पानी को गर्म करते हैं around 38 degree Celsius. Okay, and the operating temperature is 49 to 60 degree Celsius. Okay, and we divide the system in two major factors of prevalent, that is centralized hot water generation and distribution system, and the next is localized hot water generation and distribution system. We'll be learning them through various diagrams. First is centralized hot water generation system and distribution system. ये ज़्यादातर बड़े होटल्स में होता है. And they work on two different factors: direct
heating system, three different methods: direct heating system, indirect heating, and solar water heating systems. Direct heating में क्या होता है? Basically natural circulation use करते हैं. Hot water from the boiler circulates through a hot water tank called cylinder. सिलेंडर में पानी जाता है, उसको गर्म करता है. पाइप्स गर्म होती हैं सिलेंडर के थ्रू. अ सर्विस पाइप आर टेकन फ्रॉम द सिलेंडर टू सर्विस टैप्स. कोल्ड वाटर सिस्टम इज कनेक्टेड टू द बॉयलर फ्रॉम वेयर द कोल्ड वाटर रन्स एंड द बॉयलर वाया स्टॉप वॉल्स. एंड टू अवॉइड पॉसिबल बर्स्टिंग, अगर ज़्यादा गर्म ना हो जाए तो वी आर देयर टू टेक केयर यूजिंग ओवरहेड सिस्टम्स. डिसएडवांटेज, इसका एक नुकसान ये है कि ऑक्सीजन जब बॉयल होता है तो वो एक डर लगता है कि वो सारा क्या हो जाएगा, रस्ट करेगा आसपास, रस्टिंग जंग लग जाएगा बॉयलर को. एंड दिस बॉयलिंग जो हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था, स्केलिंग करता है. स्केलिंग इज लाइक हार्डनेस ऑफ वाटर. दिस इज एन एग्जाम्पल फ्रॉम वेयर वी कैन लर्न. हेडर टैंक द ब्लू साइड. Then is hot water storage tank, and then leads to the top downside, sorry, the top bottom side, boiler inside above. वहाँ से पानी recirculate होके वापस आता है, and that moves to taps. Then is about indirect water system, water heating system and generation. In this, water cylinder is heated by direct heat exchanger that is called calorifier, where hot water or steam from boilers enter the calorifier through a coil of tubes and heat the cold water passing through the calorifier. Simple सा है, एक heat generation या steam enter करती है calorifier के अंदर, जो कि tube से होके गर्म पानी करती है. Primary circulation ये होती है बॉयलर और कैलोरीफायर के अंदर. दूसरी सर्कुलेशन होती है क्लोरीफायर और सर्विस टैप्स के अंदर. सर्विस टैप जो नॉर्मल टैप आपके आउटलेट पे यूज़ हो रही है. देन इज अबाउट इनडायरेक्ट वाटर हीटर सिस्टम. दिस इज एन एग्जांपल एंड अ डायग्राम फॉर दैट. कॉइल्स लेफ्ट हैंड साइड पे जो गोल आपको देख रहा है, राइट साइड पे जो डायग्राम है उसकी तरफ ध्यान दें. वो हीट एक्सचेंजर है. लेफ्ट वाला डायग्राम इज द बॉयलर. इनलेट्स और आउटलेट्स बने हुए हैं. स्टोरेज टैंक कैसे रहता है, एंड देन दे गो अहेड. सबसे टॉप पे इम्पॉर्टेंट फैक्टर है टेम्परेचर और प्रेशर रिलीफ वॉल्व. अगर कुछ ज़्यादा टेम्परेचर हो जाता है तो वहाँ पे एक तरह का ये कुकर का सीटी की तरह काम करेगा, निकल जाएगा. दिस विल टेक केयर ऑफ एनी मिस हैपनिंग. देन अ वेरी environment friendly, cost effective is the solar water heating system. Our government of India is also promoting this section to be taken care. आप घर पे भी इसको use कर सकते हैं. Okay, ये क्या करते हैं, basically solar water heating system, as you all be will be aware about it, that the water is heated through solar channels. Okay, एक panel लगता है जिसपे solar energy, धूप वहाँ पे absorb की जाती है, and that energy is then converted to heat, and then that heat energy transfers that cold water to a hot water. Okay, ये ऐसी बहुत सारी जगह पे use होता है जहाँ पे electricity consumption या चीज़ें की availability बहुत low रहती है, and the cost of electricity per unit is very very high. Okay, यहाँ पे जो कलेक्टर है वो अलग अलग टेम्परेचर्स पे काम भी करते हैं. इन टर्म्स ऑफ सोलर थर्मल कलेक्टर कलेक्ट्स हीट बाय अब्जॉर्बिंग सनलाइट, एंड दैट इज अ डिवाइस दैट कैप्चर्स द सोलर रेडिएशंस. यूजुअली जो हम पढ़ते हैं उस हिसाब से वी आर डिस्कसिंग. द लास्ट पॉइंट, क्वांटिटी ऑफ सोलर एनर्जी स्ट्राइकिंग द अर्थ सर्फिस. जो ज़्यादातर सोलर धूप अर्थ पे आ रही है, दैट इज 1000 वॉट पर स्क्वायर मीटर. अगर साफ आसमान है तो 1000 वॉट पर स्क्वायर मीटर में उसका आता है, आपकी लोकेशन, ओरिएंटेशन, डायरेक्शन देख के. तो वी कैन ट्रांसफर दिस एनर्जी वेरी इजीली. इज अ स्मॉल एग्जांपल, द ब्लू डायग्राम
The blue panel is a solar thermal collector and the hot water tank वहाँ पे पानी सप्लाई हो रहा है. पंप से पानी सर्कुलेशन में रहता है. देन इज अबाउट लोकलाइज्ड हॉट वाटर सिस्टम. स्टोरेज टैंक जिसको आप सरल भाषा में बोलते हैं गीजर, जैसे इस फोटो में दिख रहा है आपको. दिस हैज अ थर्मोस्टेट. थर्मोस्टेट होता है टेम्परेचर कंट्रोलर है इसके अंदर, जिसको आप बोलते हैं ग्रीन लाइट या रेड लाइट हो गई है अंदर. सिंपल सा फंडा है, एक चैनल है जिसे इन होता है पानी, दूसरा चैनल है जिसे आउट होता है. एज सिंपल एज दैट, राइट. कुछ ऐसे दिखते हैं. What happens is, process कैसे चलता है. लेफ्ट हैंड साइड से शुरू, सॉरी राइट हैंड साइड से, ब्लू साइड से शुरू करते हैं. यहाँ पे ब्लू कलर डिनोट्स कोल्ड वाटर, रेड डिनोट्स हॉट वाटर. सबसे पहले यहाँ पे स्टेप जो है वो है हॉट वाटर टैप ऑन करना है. जो लेफ्ट हैंड साइड पे गर्म पानी का टैप जो है उसको आपको ऑन करके रखना है. मे आई नो द रीज़न. द रीज़न इज स्टीम, उसको एग्जिट करने के लिए. हमारे पास यहाँ पे प्रेशर वॉल नहीं है तो गर्म उसके लिए आपको वो करना है, एक्स्ट्रा प्रेशर ना हो जाए. एंड ऑन द राइट आप क्या करते हैं, कोल्ड वाटर इन होता है ब्लू साइड से जाए तो. देन द वाटर फ्लो सेंसर डिटेक्ट्स द वाटर फ्लो. एक सेंसर है, फ्लो सेंसर यहाँ पे लिखा हुआ है ब्लू पाइप के ऊपर. दैट डिटेक्ट्स द सेंसर. देन द कंप्यूटर जो पीछे ग्रीन कलर में आपको दिख रहा है बोर्ड, दैट डिटेक्ट्स and ignites the burner. यहाँ पे आग लगती है. ये एक डायग्राम है, what similar to your geyser but operated by gas. यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन नहीं है, that is operated by gas. What we use at homes is LPG gas, liquefied petroleum gas. Say we are operating this. सो वाटर सर्कुलेट्स थ्रू दीज एक्सचेंज. वो ब्लू पाइप से फ्लो सेंसर से होता हुआ, पहले ब्लू फिर येलो फिर रेड से ऐसे होता हुआ गर्म हो रहा है. एंड दैट इज देन ट्रांसफर टू अ हॉट वाटर आउटलेट, वहाँ से आपको आ जाता है. इसको ऑन करने का ऑफ करने का कोई स्विच नहीं है, इट्स विद अ टैप. जैसे आप टैप को ऑन करेंगे, जैसे पानी चाहिए आपको, आप उसको यूज़ करते हैं, एंटी क्लॉकवाइज करते हैं, तो दैट फ्लो विल स्टार्ट. पानी जैसे ही जाएगा फ्लो सेंसर से कंप्यूटर विल जनरेट, डिटेक्ट थ्रू सेंसर्स एंड इट विल स्टार्ट. जैसे ही दैट मोमेंट यू टर्न दैट ऑफ टैप, सब बंद हो जाएगा. दिस इज अ वेरी सिंपल वन. द लास्ट पॉइंट फॉर द डे इज स्विमिंग पूल मेंटेनेंस. टू कीप द पूल वाटर ट्रांसपेरेंट, स्पार्कलिंग एंड फ्री फ्रॉम डर्ट, फिल्टर्ड वाटर मस्ट बी यूज. वेरी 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 इंपॉर्टेंट. फाइव स्टार होटल्स में आप अनकंडीशनल एक रेनी स्टॉमी वेदर में कभी नहीं बोल सकते कि गेस्ट कैन इन्जॉय. आपको साफ़ सुथरा ब्लू क्लियर मिट्टी ना हो, जिसमें बिल्कुल भी कोई पत्ते ना हो, तो उसके लिए आपको क्या यूज़ करना है, एक फिल्टर वाटर. ओके, फिल्टर वाटर यूज़ करने के बहुत सारे फैक्टर्स हैं. फर्स्ट इज बैक वॉशिंग. ओके, बैक वॉशिंग में आप उसको यूज़ कर सकते हैं. एंड अगर कुछ फ्लोटिंग ऑब्जेक्ट, कुछ पत्ते गिर जाते हैं, कुछ मिट्टी गिर जाती है, तो वी हैव नेट्स टू रिमूव इट, समवॉट सिमिलर टू योर टी स्ट्रेनर. बड़े लेंथ में रहेंगे हैंडल्स उसके. एंड मेनी ऑफ द पूल्स हैव अ कंटिन्यूस केप्ट इन मोशन, वेयर द वाटर फ्लोज थ्रू द फिल्टर एंड अनवॉन्टेड फ्लोटिंग ऑब्जेक्ट्स आर ट्रैप्ड इन द फिल्टर. बहुत सारे मेंटेनेंस के लिए एक फैक्टर चला के रखते हैं कि पूल वाटर चलता रहता है एक सिस्टम के थ्रू, मतलब पानी हिलता रहता है, उसमें जो सर्कल है उसके अंदर आपके अनवांटेड ऑब्जेक्ट्स जो है वो फंस जाएंगे फिल्टर के अंदर ही. ओके, द स्विमिंग पूल हैज़ अ ओपनिंग एट द वाटर सर्फिस लेवल. स्विमिंग पूल का जो पानी आता है उसमें आप पाइप लगा के आप पानी नहीं भरते हैं, बाल्टियों से पानी नहीं भरते हैं. व्हाट यू यूज़ इज उसके अंदर एक इनलेट रहता है. ओके, वी कॉल इट वेयर WEIR. एंड वहाँ पे एक एंट्रेंस पे एक स्ट्रेनर रहेगा, छाननी रहेगी एक आगे, सो दैट जो अनवांटेड चीज़ें हैं वो पकड़ी जाएं और ख़राब ना करें एरिया को. ओके, एंड टू मेंटेन द प्रॉपर हाइजीनिक कंडीशंस,
we use chemicals such as chlorine, हम उसको यूज़ करते हैं ताकि वो हाइजीनिकली साफ सुथरा रहे. We also add disinfectants, उसके अंदर कुछ फैक्टर्स ऐड करते हैं ताकि पानी बैक्टीरिया फ्री हो जाए. ये जो ऐड करना है डिसइंफेक्टेंट, ये ऑटोमेटिकली भी होता है, मैनुअली भी होता है. ये हम करते हैं बिकॉज वी नीड टू एंटरटेन एंड टेक केयर ऑफ द पीएच वैल्यू. एक स्केलिंग रहता है जो यूजुअली 7.2 टू 7.6 के बीच में होना चाहिए. ओके, अदरवाइज एल्गी जिसको आप बोलते हैं, उली, हरा हरा, वो लगने लग जाएगा. ओके, वी नीड टू अंडरस्टैंड अबाउट दैट, राइट. एंड विद दिस वी कंप्लीट आवर टॉपिक and we'll see the water pollution and other topics related to the hotel engineering department. I'll name them just like water disposal and pollution control regarding this. This was a factor about it. Okay, and thanks for the day. Thank you.